रिएक्शन देखो भाई, ई भाई सॉरी सॉरी। तुमने क्या कर दिया? और ही बोला ना मैंने देखा नहीं यार। अभी मुझे दूध खरीद के दे, मुझे कुछ पता नहीं। यार क्या था उसमें? अरे उसमें क्या था, तुमको देखा नहीं क्या? आप लोग अभी देख सकते हो, मैंने ना यार लड़के का दूध गिरा दिया है। ये देखो भाई, लड़की का दूध का मतलब क्या? समझ रहे हो? तुम्हारा ही तो दूध था ना। मेरा दूध नहीं, तो फिर मैं मार्केट से खरीद के वो लाई। अच्छा, मार्केट से खरीदने वाला दूध। हाँ गाइस, मैंने हाँ तुम्हारा ही तो हुआ ना। बड़ा हरामी हो। सो गाइस, अभी देखो व्हाइट वाला दूध निकल रहा है यहाँ से। अभी क्या, अभी खरीद के लो, मुझको पता नहीं। मेरा घर पे मेहमान है। अरे दे रहा हूँ ना मेरी माँ, मत चिल्लाओ इतना। ए भाई चल, तो ऐसे थोड़ी होता है, दूध खरीद के दो। अभी दूध तो है तुम्हारे पास।